I hope Shamli knows about the Biotech Business Incubation Center. This center was established in 2018 with the grant in aid of, by Department of Science and Technology Rajasthan and a matching grant by Suresh Gyan Vihar University. So it's a joint venture between Department of Science and Technology and Suresh Gyan Vihar University. The main aim of this center is to develop entrepreneurs in the field of biotechnology and to provide training and facilities for the students who want to work in the field of biotechnology as an entrepreneur, for the skill development, right? So this is a center. The basic aim of the center is to make skilled biotechnology persons for the society. And you know, today from the inception, we have organized so many workshops, training for the students. Also, we have organized different, biotech business incubators. As incubators, we have taken up students for the as a incubators. Presently, more than 10 incubators are presently working in this HU Biotech Business Incubator in the field of bio and pesticides, herbal medicinal field. Then we have a few students working in the field of post-harvest management of aloe vera. Then a few students are working in the field of vermicomposting. Right, so many students are working in this biotech business incubation. So you have taken up this biotech business incubator as a training in the field of bioinformatics. We have since Dr. Neha and Dr. Lokesh Gambhir is working in this bioinformatics center. And at present, you know very well that bioinformatics is a fast-growing field, both at the level of industry and academia. And at SGP BBI, we are keen to impart the expertise in genomic informatics through workshops and training programs. SGP BBI already runs a series of bioinformatics workshops to train researchers in developing their own data analysis methods and enabling them to choose the right tools in their specific research projects. And by the help of Dr. Neha and Dr. Lokesh, each workshop includes both lectures and hands-on session for the students, and you are part of that workshop. So hopefully in the coming days, in the next 15 days, you will learn a lot about the bioinformatics in this training session conducted by Dr. Neha and Dr. Lokesh Gambhir, along with few other faculty members. And I hope you will enjoy, you will learn a lot in this training session. And I think there are a few more students working in this field, right? So Neha ma'am, this is something about the biotech business incubator. Hope you will train Shamli as a one of best students in bioinformatics. Thank you, ma'am. Thank you so much, sir. I would request Dr. Lokesh to proceed further. Thank you, sir. Thank you so much. Welcome Shamli to the platform of SGVU Biotech Business Incubator. So, see, Shamli, you have enrolled for the biotech bioinformatics training program, and yesterday itself I had sent you the complete module regarding this particular setup, right? So, first of all, this is an initiative that has been taken by us that we are going for one-to-one mentorship, and perhaps at large two or three students entangled with the faculty, so that we can give a clear-cut understanding and we can impart clear-cut understanding to you. It will not be a one-way talk, Shamli, throughout the 15 days. You will be asked to perform multiple assignments. You will be asked to share your screen so that whatever you are doing, our faculties will be monitoring what you are doing. In case you are not able to get how the things are done, so that we can easily see and can tell you that what buttons to be pressed, what commands to be given in that bioinformatics scenario. So that is the reason why you should always join with your personal computer, whether it's desktop or laptop, with an active internet. Keep grasping what everything is being told to you. Keep performing the assignments that we will be sharing with you. Let me just give you a glimpse of the modules that I shared with you. Let me tell you why we designed that particular module, the one I shared with you. This is the module that we shared with you, right? The Biotech Business Incubator Bioinformatics module. See, if you can clearly see, the complete 15 days are bifurcated into two parts. First is basic understanding of bioinformatics, where the candidate
who is not aware of bioinformatics will be briefed regarding the available platforms and the databases and how to operate the things. And then post 6th day, I should say, after 6th day from 7th to 15th, it's a part of advanced bioinformatics, or I should say the applied bioinformatics, where you'll be focusing on topics like designing the primer in PCR, or you are going for evolutionary studies using MEGA, although we have written MEGA, but you'll be getting exposed to Mr. Bayes, then you'll be getting exposed to FileLib, different softwares for this particular phylogenetic analysis. Apart from this, whether we are talking about drug development in terms of molecular docking, or we are talking about the ORF finder or the gene mapping analysis of genome and using the genome browsers to predict where the position of the gene is there, and then whether we are talking about predicting the secondary structures and the tertiary structures, the folding patterns, or we are talking about the two immediate proteomic techniques. So all the accumulated platforms that we'll be narrating you in this particular bioinformatics training will equip you to be a very skilled professional with a very sound knowledge of bioinformatics that is required in today's scenario if you want to have a wonderful biotech career. And as Professor Gaurav Sharma sir told you, that at Biotech Business Incubator Suresh Gyanvia University, that is our job, that we groom the students that are involved with us, that are interested in our incubator. We groom the skills of entrepreneurial skill development as well as the basic knowledge of the subject, so that they can take a module, they can take a topic and can develop a fruitful career, whether they are want to start their own setup, whether they want to tie up with any kind of industry and all. So let's hope that the complete training will be taken up very seriously at your end, and you will be focusing on all the aspects that have been told to you. With that, I'll request Dr. Neha to please carry the session ahead and start with the first introductory session to bioinformatics, so that she has a clear cut understanding of what the things are. Thank you so much, sir. I shall take the session ahead. Welcome, Shyamali. So we are going to start with the introductory part, that what is bioinformatics and how it was developed, what was its history. So I'm sharing my screen. I hope the slides are visible. Yes, ma'am. Okay. So just a moment, let me a little bit. Yes, and now it's fine. So Shyamali, first of all, we need to talk about what is bioinformatics. If you talk about what is bioinformatics, basically you can say it is a marriage of biology and information technology. We know about it because you can say it is a field of science, it is a branch of science that is building the bridges. You can say it is basically connecting different fields, as you can see in this picture. It is linking with the help of biochemistry, or the things that you study in the biochemistry, that is you are linking those things with the help of information technology. You can implement this very technique in animal science, plant pathology, pharma, you can say in the drug designing, drug development, biostats. And then you are clubbing, you are basically joining together all the fields with the help of computer science, and you are studying it. All type of researchers, whether they are working in environment sector, whether they are working in biochemistry, whether they are working in molecular biology, whether they are working in cell biology, everybody, each and every scientist is using this technique, is using this bioinformatics for their high-end work. Okay, so what we can say, okay, I have to go to full screen for this. Just a moment. I have pasted few annotations actually. Just a moment, Shyamali. Yes, ma'am.
I shall share my screen again because otherwise the animations won't be displayed. So I think so. Now it would be fine. So we were here. So if you talk about what is bioinformatics, there are many definitions that has been given by many institutes, many researchers, in which NIH, that is National Institute of Health, USA, according to them, what is bioinformatics? Research, development, and application of computational tools and various kinds of approaches, which we can, you know, implement that thing in the biological, medical, behavioral, health data. That means you can acquire, store, organize, achieve, analyze, visualize such kind of data with the help of these computational tools. But in nutshell, what you can say, basically, it is the application of computational tools onto the molecular level or onto the molecular data, in which we are using different kind of softwares to acquire. Acquire means to retrieve and visualize and analyze that kind of data. That is the main point. That in bioinformatics, what we do, we take biological data. It can be of anything. It can be of human, it can be of organism, it can be of fungi, it can be anything. And we basically use computational tools that we imply at the gene level, you can say at the molecular level. So the main mission of this, mission statement is, the present bottlenecks in the bioinformatics is education of the biologist in the use of advanced computational tools. Because not if a person is a biologist, that doesn't mean he's a very pro in computational tools, or that person is very, professional in handling computational tools, or he or she can handle very, all these kind of tools for analysis part, for evolutionary studies, to analyze the biological information. In that case, we need more efficient and intelligent search engines so as to retrieve the information about it. So that is the main nutshell. But when you talk about molecular bioinformatics, as I told you, that in the bioinformatics, we implement computational tools. We use computational tools at the molecular level. That means we can discover new information from the complex data sets that has been derived from, you can say, one-dimensional information. That is your DNA. Suppose you have got the DNA sequenced of any DNA got sequenced of any kind of organism. In that case, that is your one-dimensional information. Then suppose you isolated RNA and you got it sequenced, then there is two-dimensional. Then third is protein, the protein sequence if it is done. And in case you go for the structure elicitation, in that case, the four-dimensional information of evolving living system. That means starting from the DNA to the RNA to the protein sequence to the protein structure. That everything is basically covered in the molecular bioinformatics, or you can say the field of bioinformatics. So what is bioinformatics? You can say it is nothing but good, sound, regular biology appropriately dressed so that it can fit into a computer. That means we are actually fitting biological data into the different computation software so that we can dig deep into these, biological information, and we can basically analyze that. So if you talk about few more definitions that has been taken from Oxford English Dictionary, it is the branch of science that is basically concerned with the information and information flow in the biological system by using various computational tools or methods that we normally implement in genetics and genomics. So a field of science in which biology, computer science, and information technology, they merge into a single discipline. You can say the main work of biologist would be to collect the molecular data. The molecular data can be anything. It can be DNA, it can be protein sequence, or it can be any, you know, if you retrieve some sort of data by using some gene expression studies. So that is the main part of biologist.
Then comes the computer scientist. That means who will be working in this field? The persons who are very, who are professional mathematicians, statisticians. The main function, the main role of these computer scientists is to develop the tools, develop the new search engines, develop databases, softwares, algorithms, so that we can store ample amount of biological data into that. And whenever both of these biologists and computer scientists, they come together, then they give rise to this field bioinformaticians. That means if a person who is having the expertise both in collecting biological data and you know, analysis part, or you can say the developing the softwares, or that person is able to address the all the biological problems by analyzing the data at the molecular level by using different computer softwares or algorithm, that will come under the field of bioinformatics. Shyamali, in case you feel any kind, if you have any kind of query during the session, you can unmute yourself and you can interact. Because this is basically, this initiative is why we are going for one-to-one interactions, so that a student shall have a better understanding. Okay? Okay, ma'am. Okay, Shyamali. So, some biological background, what a biologist would be doing, that it would be basically going for analyzing the data. Now, I'll be going for brief history, that how it was developed, from where this information came. Because if you talk about in the current scenario, it is very easy for the students to say that the bioinformatics is a new branch of science. Do you think it is a new branch of science? Because previously we never heard about something related, matlab, this molecular. Yes, you can communicate easily, please. Be at your comfort. आप अपने comfort के according आराम से answer दो. बोलो. ma'am, I'm saying that this bioinformatics field, I think, is a new applied field. Maybe because ऐसा that molecular level मतलब computer science के साथ involve हुआ पहले कभी शायद सुना नहीं है, or else I do not know anything about it. Because it's a complete new field for me, and I do not have much knowledge about it, so I don't know. Okay. देखो होता क्या है, जैसे आपने बोला कि it is you think that this is a new field क्योंकि आपने पहले कभी सुना नहीं है, और biological data ऐसे computer science की help से we can analyze, ऐसा भी कभी नहीं हुआ है. So I would say this bioinformatics, it is not a new branch of science. It is very old. You can say iska jo discovery start hua tha, it started 50 to 60 years back in the year of 1950. What happens at that time? At that time, sabse pehle jo kaam start hua tha, wo start hua tha protein pe. Because aapko ye cheez pata honi chahiye. Kya hua tha? Us time pe basic cheez ye hoti thi, us time sab logo ko ye lagta tha. 1950 के टाइम पे डीएनए के ऊपर किसी का फोकस नहीं था. आपने मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में ना कुछ एक एक्सपेरिमेंट्स पढ़े होंगे. हाँ, यस, पहले आरएनए को माना जाता था. उस टाइम देयर वाज अ कंफ्यूजन, एक्चुअली देयर वाज अ कंट्रोवर्सी, बिकॉज़ द साइंटिस्ट जो थे वो मेन आर्ग्यू इस चीज पे कर रहे थे कि डीएनए जो है वो जेनेटिक मटेरियल नहीं है. जेनेटिक मटेरियल प्रोटीन है. यस मैम, प्रोटीन. यस, प्रोटीन है. तो उस टाइम कुछ एक साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट्स किए थे, उसमें एक ट्रांसफॉर्मेशन का एक्सपेरिमेंट था सबसे पहले. हाँ, सबसे पहले किया था अवेरी मेकॉल ने. तो उन्होंने रिपोर्ट किया था कि जो डीएनए है दैट इज द जेनेटिक मटेरियल. यस मैम, उनका वो जो कंसेप्ट था ना, वो वर्ल्ड वाइड किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया. सब लोगों ने ये बोला नो, प्रोटीन इज द जेनेटिक मटेरियल. आफ्टर दैट हर्शे एंड चेज का जो एक्सपेरिमेंट था, उन्होंने सेपरेट पूरे एक्सपेरिमेंट करके दे प्रूव्ड इट दैट प्रोटीन इज नॉट द जेनेटिक मटेरियल, इवन द डीएनए इज द जेनेटिक मटेरियल, राइट? यस मैम. जो मेजर लाइमलाइट में चीज थी दैट वॉज प्रोटीन. उस टाइम पे हो भी क्या रहा था, सबसे पहले देयर वॉज अ प्रोटीन हु वाज सीक्वेंस्ड. क्योंकि उस टाइम तक तो डीएनए सीक्वेंसिंग की टेक्निक्स भी नहीं थी, इवन डीएनए की स्ट्रक्चर ही इलिसिडेट हुई थी.
वॉटसन एंड क्रिक ने भी 1953 में दी थी, 1953 के बाद आया था वॉटसन एंड क्रिक ने जो डबल स्टैंडर्ड मॉडल दिया था. सो 1950 के टाइम पे जब ये एक्सपेरिमेंट हो रहे थे, क्योंकि 1928 से एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हुए थे जिसमें सबसे पहले ट्रांसफॉर्मेशन का एक्सपेरिमेंट किया गया था डिप्लोकोकस निमोनियाए पे, अगर आपको याद हो, दो स्ट्रेन होती है, तो सबसे पहले उस वाले एक्सपेरिमेंट से, उस मेन रिसर्च से ये चीज स्टार्ट हुई थी देखने के लिए कि ऐसा क्या चीज है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन क्या है. तो उस टाइम पे सब लोगों में कंट्रोवर्सी थी कि प्रोटीन है, देन वो कंफर्म हुआ कि इट इज डीएनए, इट इज नॉट प्रोटीन. वो 1950 में कंफर्म हुआ था. तो उस टाइम तक सबसे पहले एक प्रोटीन सीक्वेंस जो था दैट गॉट सीक्वेंस्ड. वो प्रोटीन सीक्वेंस कौन सा था? हमारा जो इंसुलिन हार्मोन होता है, दैट वाज द फर्स्ट प्रोटीन व्हिच वाज सीक्वेंस्ड एट दैट टाइम. और वो जो सीक्वेंस था उसके बेसिस पे ये चीज डेवलप करी गई. क्या हम इस प्रोटीन, देखो क्योंकि जब आप डीएनए या होल जीनोम सीक्वेंसिंग की बात करते हो या प्रोटीन सीक्वेंसिंग की बात करते हो, ऑल अराउंड द वर्ल्ड द साइंटिस्ट्स आर वर्किंग. कोई ऑस्ट्रेलिया में काम कर रहा है, कोई इंडिया में काम कर रहा है, कहीं पे भी काम कर रहा है. तो अगर कोई, तो इससे डुप्लीकेशन बहुत हो रहा था डेटा का. वो क्या रहा था, तो सेम वर्क सेम चीज पे एक साइंटिस्ट ऑस्ट्रेलिया में काम कर रहा है और एक साइंटिस्ट इंडिया में काम कर रहा है, तो उससे डुप्लीकेसी हो रही थी और पता भी नहीं चल रहा था असल में रिजल्ट क्या आ रहा है. तो उस टाइम पे जब प्रोटीन का फर्स्ट ऑफ ऑल सीक्वेंस हुआ, तो साइंटिस्ट ने ये सोचा व्हाई नॉट टू क्रिएट अ डेटाबेस. हम कंप्यूटर साइंटिस्ट की हेल्प क्यों नहीं लेते हैं, क्योंकि कंप्यूटर्स के केस में भी, जस्ट अ मोमेंट, यस, तो कंप्यूटर, क्योंकि उस टाइम कंप्यूटर साइंस भी इतनी डेवलप नहीं थी, उस टाइम इवन कंप्यूटर्स इतने फास्ट नहीं थे, प्रोसेसिंग इतनी अच्छी नहीं थी, कंप्यूटर साइंस भी डेवलप हो रहा था ना, ही डीएनए का कुछ इन्फॉर्मेशन था ना ही कंप्यूटर का. तो जब प्रोटीन सीक्वेंस हुआ, लोगों ने सोचा लेट्स यू नो स्टार्ट विद समथिंग, क्योंकि उस टाइम जो फर्स्ट मेथड आया था वो आया था एडमिन डिग्रेडेशन का मेथड प्रोटीन सीक्वेंसिंग के लिए. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ था, 1950 से 1960 के बीच में वॉटसन एंड क्रिक ने स्ट्रक्चर प्रपोज किया. यस, इट इज अ डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, जो हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन जो है वो सबसे जो है डीएनए के थ्रू होता है, एक्सेप्शन इज इन वायरस, क्योंकि वो आरएनए भी कई बार कैरी आउट करते हैं एज अ जेनेटिक इंफॉर्मेशन. तो इसमें नाइट्रोजिनस टोटल जो है नाइट्रोजिनस बेसिस चार हैं, दो फ्यूजेस हैं, टू पिरिमिडिन्स हैं, यू नो अबाउट इट, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन. ठीक है, यानी एंटायर कॉम्प्लीमेंट जेनेटिक मटेरियल का उस टाइम ये प्रपोज हो गई कि जो जितना भी किसी ऑर्गेनिज्म का जो पूरा कंटेंट है उसको हम बोलेंगे जीनोम. यूकेरियोट्स में हम उसको तीन सेक्शंस में डिवाइड करते हैं, दैट इज न्यूक्लियर, माइटोकॉन्ड्रियल, प्लास्टिड. सपोज तुमने प्लांट में से डीएनए आइसोलेट किया, आपने करा होगा लैब में, रन करा होगा एग्रोस पे, राइट, एग्रोस पे आपने रन किया तो आपको कितने बैंड्स मिले, बैंड, जब आपने टोटल टोटल डीएनए जब आइसोलेट, Actually, what happens is, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, eukaryotes have three cellular subcellular genomes, nuclear, mitochondrial, plastid. तुम्हें पता है eukaryotes क्या है? इनमें organization होता है, इसमें mitochondria होता है, plastid होता है, उन सब का जो genomic DNA होता है वो, उसको हम बोलते हैं या तो mitochondrial DNA और plastid DNA. Plastid means chloroplast. Nuclear means जो nuclear, हमारा जो main nucleus है उसका DNA. तो जब भी आप यूकेरियोट से डीएनए आइसोलेट करते हो, एक्चुअली होता क्या है, इट डिपेंड्स अपॉन द जेल कंसंट्रेशन जो हम बनाते हैं. अगर आप बहुत लो कंसंट्रेशन बना रहे हो तो आपको एक बहुत थिक बैंड दिखेगा, वो भी नियर द वेल, क्योंकि वो सेपरेट नहीं हो पाएगा. बट अगर आप जेल कंसंट्रेशन कम करते हो, बढ़ाते हो, मतलब यू कैन से 1.5 to 2% करते हो, तो आपको तीन बैंड दिखेंगे यूकेरियोट्स के केस में. क्यों? क्योंकि इनमें तीन तरह का डीएनए होता है. हमने टोटल जीनोमिक कंटेंट आइसोलेट किया, हमने सिर्फ न्यूक्लियर या सिर्फ माइटोकॉन्ड्रियल नहीं किया, क्योंकि अगर आप एक स्पेसिफिक डीएनए आइसोलेट करते हो तो उस केस में हम जो है उसको सेपरेट करते हैं, बाकी वाला कंटेंट जो है उसको रिमूव करते हैं.
चलो दैट इज अ डिफरेंट स्टोरी बट द पॉइंट इज हाँ बोलो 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 तो फिर मैम जो बैंड्स हमें अगर हम प्लांट्स का जेनेटिक मटेरियल आइसोलेट हमने करा तो आपने कहा कि उसमें हमें तीन क्लियर बैंड्स नजर आते हैं क्योंकि उसमें न्यूक्लियर माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड्स राइट तो हम इसमें डिस्टिंग्विश कैसे कर सकते हैं मतलब डिफरेंशिएट कैसे कर सकते हैं कौन सा साइज डिपेंडिंग अपॉन द साइज यू कैन डिस्टिंग्विश क्योंकि देखो आपको पता है एग्रोस जेल में जो है जो मूवमेंट होती है दैट इज होल सोल डिपेंडेंट अपॉन द मॉलिक्यूलर साइज ऑफ द डीएनए मॉलिक्यूल हां यस मैम बताते हैं न्यूक्लियर डीएनए सबसे हैवी होगा तो दैट वुड बी क्लोज टू द वेल इन दैट केस यू नीड टू फिगर इट आउट दैट व्हाट इज द साइज और इन केस आपको सिर्फ एक तरह का डीएनए चाहिए तो उस केस में हम क्या करते हैं हम दूसरा एक स्पेशल ट्रीटमेंट या केमिकल के साथ जो रेस्ट ऑफ द जीनोमिक डीएनए होता है लाइक यू से अगर तुमको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए आइसोलेट करना है तो हमें न्यूक्लियर और प्लास्टिड में से उसकी फ्रैक्शनेशन करनी पड़ेगी तो दैट इज ऑल्टोगेदर डिफरेंट हालांकि बैक्टीरिया में ऐसा नहीं होता बैक्टीरिया आप आइसोलेट करोगे क्योंकि उसमें सर्कुलर और लीनियर जीनोम है और उसमें प्लाज्मिड डीएनए होता है पर जब हम जीनोमिक कंटेंट आइसोलेट करते हैं हम प्लाज्मिड जो है क्योंकि जब आप प्लाज्मिड आइसोलेट करते हो ना शायद आपने वो भी प्रैक्टिकल करा होगा लैब में प्लाज्मिड जब आप आइसोलेट करते हो ना आप उसमें एक स्टेप करते हो जिसमें हम जीनोमिक डीएनए को प्रेसिपिटेट नहीं कराते हम जीनोमिक डीएनए को रिमूव कर देते हैं वो अपर वाली फ्रैक्शन में रह जाता है क्योंकि जो प्लाज्मिड डीएनए होता है इसका साइज छोटा होता है इट इज नॉट सो हैवी सो दैट इज द डिफरेंस दैट यू डिपेंडिंग अपॉन व्हाट यू कैन से आप आइसोलेट करते हो ये सारी चीजें कब आई 1953 के बाद जब स्ट्रक्चर प्रपोज़ वॉटसन एंड क्रिक ने जब स्ट्रक्चर दी तो उस टाइम पे ये जो मेन चीज थी सेंट्रल डॉगमा आया कि डीएनए से आरएनए बनता है आरएनए से प्रोटीन बनता है दैट मींस डीएनए जो है वो एक तरह के मैसेंजर्स हैं You can say वो जो है DNA can make DNA and RNA and RNA can be converted to protein. ये देखो ये दोनों चीजें prokaryotes और eukaryotes के केस में कैसे डिफर करती हैं? Yes. ये आपको पता है, ठीक है? Protein. मैम सही पे आपका? Yes. एक वो जो आपने अभी size के basis पे वो बताया था ना इनका differentiation तो उसमें सबसे lightweighted plastid होगा? Yes. Okay मैम. सबसे lightweight plastid होता है. ठीक है अमाइनो एसिड्स जो होते हैं हमें पता है प्रोटीन बिल्डिंग ब्लॉक है हमारे पास 20 अमाइनो एसिड्स हैं हर एक जो है डिफरेंट डिफरेंट साइड चेन के बेसिस पे डिफर करता है ये उनकी स्ट्रक्चर्स हैं ये उस टाइम की रिसर्च थी धीरे धीरे आ रही है स्टेप बाय स्टेप फिर यू कैन से अभी तक प्रोटीन सीक्वेंस हुआ था डीएनए की स्ट्रक्चर आई थी तब तक हमें जेनेटिक कोड का कंसेप्ट ही नहीं पता था यू कैन से अगर प्रोटीन सीक्वेंस जो कि 1950 में हुआ उसके बाद अगर उसी टाइम पे डीएनए और ये सारी चीजें स्पीड अप हो गई होती तो बायोइनफॉर्मेटिक्स वहीं पे इंट्रोड्यूस हो जाता ये जेनेटिक कोड आने में कम से कम 25 साल लग गए यू कैन से बायोइनफॉर्मेटिक्स की जो फील्ड जो इरप्ट हुई मेन 1970 के आसपास हुई 1977 के आसपास तो वो चीज जो थी वो 20 साल बाद हुई जबकि ये चीज 20 साल पहले हो सकती थी उस टाइम फिर बाद में आया जेनेटिक कोड ये आपको बनाना आता होगा जेनेटिक कोड हाँ, यस मैम ये आता है आपको ठीक है फिर उस चीज पे ये चीज आई फिर आया डीएनए सीक्वेंसिंग की टेक्निक डीएनए सीक्वेंसिंग की टेक्निक में सबसे पहले कौन सा मेथड आया था मैक्सम गिलबर्ट का मेथड आया था ठीक है मैक्सम क्योंकि सबसे पहले तो अमाइनो प्रोटीन की जब बात आई थी तब तो आया था एडमंड डिग्रेडेशन ये देखो एडमंड डिग्रेडेशन आया था फिर उसके बाद उसमें क्या था उसमें कुछ एक दिक्कत आ रही थी तो सैंगर का मेथड एडमंड डिग्रेडेशन प्रोटीन का था देन मैक्सम गिलबर्ट आया था डीएनए सीक्वेंसिंग का मेथड देन मैक्सम गिलबर्ट में सर्टेन डिफिकल्टीज आ रही थी क्योंकि सिंगल सिंगल लेटर रीड हो रहा था देन कम केम द व्हाट मेथड सैंगर की टीम ने एक मेथड जो था वो डिवाइस किया था दैट वॉज सैंगर सीक्वेंसिंग मेथड पढ़ा होगा आपने फोल्डिंग को स्टडी करने के लिए हम आ गए फिर वो सारी चीजें जो है जब आप देखते हो जैसे आपके पास डीएनए आया तो जब डीएनए सीक्वेंस हुआ तो आपको तो किस तरह का डीएनए सीक्वेंस मिलता है ठीक है आपको ऐसे एक पर्टिकुलर जीन का सीक्वेंस मिल जाएगा कि ये इसका सीक्वेंस है इसमें वही चार बेसिस हैं बट दे आर अरेंज्ड इन क्वाइट अ डिफरेंट मैनर अगर आप इसकी रीडिंग फ्रेम की बात करते हो कि कहाँ से रीड होगा
तो हम क्या देखते हैं, हम सबसे पहले देखते हैं इनिशिएशन कोडन का है। इनिशिएशन कोडन कौन सा होता है, क्योंकि जेनेटिक कोड तो डिस्कवर हो चुका है पहले। जेनेटिक कोड ने बताया था ना कि इनिशिएशन कोडोन एक होता है, दैट इज AUG जो कि कोड करता है मिथियोनिन को, राइट। स्टॉप कोडोन तीन होते हैं, दैट इज UAA UGA, राइट, वेरी गुड। तो इसमें क्या करते हैं, सपोज आपने जब सीक्वेंस कर लिया, सपोज तुमने एक कोडिंग जीन का सीक्वेंस किया, ये मैं अभी उस टाइम तक ही लेके जा रही हूँ तुम्हें डीएनए सीक्वेंसिंग तक, क्योंकि हमें मेन चीज पढ़नी है हाउ बायो इन्फॉर्मेटिक्स बेसिकली गॉट डिस्कवर्ड, कैसे साइंटिस्ट इस चीज तक पहुंचे कि हम ये चीज कर सकते। तो उस टाइम पे क्या हुआ, ये जो इनिशिएशन कोडोन था, सबसे पहले रीडिंग फ्रेम की आइडेंटिफिकेशन हुई, आपके पास ये वाला सीक्वेंस था, इसमें आप सबसे पहले सर्च करते हो कि इनिशिएशन कोडोन का है, ये देखो ये इनिशिएशन कोडोन है ATG जो मैंने सर्कल किया। अब यहाँ से आपकी प्रोटीन कोड होनी स्टार्ट, फिर ये चीज यहाँ पे स्टॉप कोडोन है, तो दैट मीन्स यहाँ पे ये स्टॉप हो जाएगा, और ये पूरी चीज जेनेटिक कोड जो हमारा है कि तीन जो लेटर्स है वो एक कोडोन है ना, तो ये उसके बेसिस पे ये आ गया प्रोटीन सीक्वेंस। तो दिस वॉज द डिस्कवरी टिल दैट टाइम। उसके बाद जो मेन क्रेडिट जाता है, अगर सपोज ऐसे ही होल जीनोम आ गया, जब पूरा जीनोम सीक्वेंस हुआ, तो देर वॉज अ कम्प्लीट यू नो एक लोगों में डायलमा आ गया कि हम कैसे करेंगे कि सारी चीजें, इतनी जीन्स है, इतना प्रोटीन है, इतना कोडिंग रीजन है, हाउ वी कैन डू दैट। जैसे सारे जो जीनोम्स हैं उनका साइज बहुत ज्यादा वेरी कर रहा है, जैसे ईकोलाई का साइज that is containing around 4000 genes. अगर तुम yeast की बात करो तो उसमें 6000 genes हैं. Human की बात करो तो हमारे में 30,000 plus genes हैं. तो इन सारी चीजों को आप कैसे sequence कर पाओगे, क्योंकि human genome project तो बाद में आया था. Yes, तो उस टाइम पे ये चीज बहुत जरूरी समझी गई कि yes we need a bioinformatics technique, we need the help of computer scientists so that हम इस इतने large amount of biological data को handle कर पाए। तो उस टाइम पे मेन चीज क्या थी, जब भी आप सीक्वेंस करते हो, जैसे ये देखो ये शॉटगन सीक्वेंसिंग मेथड है, नॉर्मल बिल्कुल हल्का सा मैंने दिया है। उसके बाद क्योंकि जैसे ये सीक्वेंसिंग आई थी, नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग आ गई थी, हमने बहुत सारे आपने क्लोनिंग वेक्टर्स पढ़े होंगे, प्लाज्मिड, बैक, गैक, पैक, और है ना। तो देखो उस टाइम पे जब ये सीक्वेंसिंग की टेक्निक डेवलप हुई, तो मेन चीज ये मानी गई कि जो सपोज ये जीनोमिक डीएनए है, आप इसको रिस्ट्रिक्शन डाइजेशन करके यू कैन कंस्ट्रक्ट द लाइब्रेरी, देन यू कैन ऑर्गेनाइज दैट थिंग इन द लार्ज क्लोन कॉन्टेक्स्ट, आप उनके क्लोन्स बना लो, बैक की पूरी लाइब्रेरी बन गई, फिर उसके बाद उसकी शॉटगन सीक्वेंसिंग करो, फिर उस जो पूरी सीक्वेंसिंग हो जाए, यू कैन असेंबल देम एंड वी कैन बेसिकली प्रिडिक्ट कौन सी जीन कोडिंग है कौन सी नहीं। फिर बहुत सारे ब्राउजर्स आए, USC जीनोम ब्राउजर इन ह्यूमन, ये 2006 में रिपोर्ट हुआ था, चलो ये बात की बात है, ठीक है, जिसमें पूरा का पूरा जब ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से सारा जीनोम सीक्वेंस हो गया था उसके बाद आया था। वी कैन इवन गो फॉर ओरिजिन एंड एवोल्यूशनरी जीनोमिक्स, जिसमें 2009 में ये भी करी गई थी। ये मेजर डिस्कवरीज हैं जो कि बायोइन्फॉर्मेटिक्स की हेल्प से करी गई। जीन एक्सप्रेशन स्टडी कर सकते हो आप कि जो भी कोई ट्यूमर है वो डिपेंडिंग अपॉन अ पर्टिकुलर पॉपुलेशन या एक पर्टिकुलर जगह के लोगों में कितना जो है वो डेवलप होगा और कितना नहीं होगा, ठीक है। आप डीएनए रेगुलेशन, आप रेगुलेशन स्टडीज में इसको यूज कर सकते हो, जैसे आपको लोकेश सर ने स्टार्टिंग में बोला कि आप हमने जो मॉड्यूल्स डिजाइन करें ऐसे डिजाइन करें जिसमें आप स्टार्टिंग फ्रॉम द बेसिक आप एडवांस लेवल पे जाओ, सो दैट आपको पता हो। सपोज मैं तुम्हें एक जीन बोल रही हूँ कि तुम ये जीन जो है मेरे को एक तो पहले क्लोन करके दिखाओ, फिर सीक्वेंस करो, फिर देखो दूसरे ऑर्गेनिजम्स में है कि नहीं, तो दैट इज अ कम्प्लीट डिफरेंट थिंग। उसके साथ साथ में आप देखते हो कि रेगुलेशन कहाँ हो रहा है, कौन सी प्रोटीन प्रोमोटर पे आके बाइंड कर रही है। जैसे ये एक एग्जांपल है P53 जीन का, बेसिकली ये जो जीन है दैट इज इन्वॉल्व्ड इन द कैंसर प्रोग्रेशन, तो उसमें कुछ एक जैसे डोमेन्स होते हैं, कंजर्व्ड रीजन्स होते हैं, मोटिव्स होते हैं, तो ये इसका नॉर्मल पाथवे है जो यहाँ पे शो किया है, कौन कौन सी प्रोटीन होती है, कैसे कौन से प्रोटीन के साथ फर्दर बाइंड करता है, फिर प्राइम मैसेंजर आरएनए बनता है, कैसे एक्टिवेट होता है और कहाँ पे ट्यूमर को आप सप्रेस कर सकते हो। नो डाउट दीज आर द बेसिक मैकेनिज्म, बट इस सारी चीज को करने में टाइम कितना लग रहा है। बट अगर हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव टेक्निक हो
कि हम सीधा कंप्यूटर में डालें एंड वी गॉट ऑल द इन्फो दैट यहाँ पे इसका बाइंडिंग डोमेन है, मैं यहाँ के टारगेट करती हुई कोई ड्रग बना लूं, यानी कि मैं ड्रग डिजाइनिंग पे चली गई. तो दैट इज द मेन ब्यूटी ऑफ दिस बायोइनफॉर्मेटिक्स. आप सिमिलरली प्रोटीन के प्रेडिक्शन पे जा सकते हो. जैसे अभी कोविड चल रहा था, एवरीबडी वॉज आफ्टर दैट वी नीड अ ड्रग, मतलब सारे साइंटिस्ट में लगे हुए थे. एट दैट टाइम आपको पता है इट इज वेरी डिफिकल्ट कि आप सोचो कि आप ऑल टुगेदर एक नया मॉलिक्यूल डिस्कवर करो. तो साइंटिस्ट क्या कर रहे थे, जो ऑलरेडी मॉलिक्यूल डिस्कवर्ड हैं, जो ऑलरेडी ड्रग्स रिपोर्टेड हैं, उसको कोविड के रिसेप्टर्स के साथ डॉक करके देख रहे थे. दैट इज नोन एज प्रोटीन डॉकिंग और मॉलिक्यूलर डॉकिंग. क्योंकि आपने देखो उसका जीनोम इतना तो है नहीं, अराउंड 2.9 के भी है, 2.3 के भी है. तो उसके अकॉर्डिंग जब उसका पूरा जीनोम हर वेरिएंट का सीक्वेंस हो चुका है, हमें उसकी स्ट्रक्चर पूरी पता है, तो वी कैन गो फॉर डॉकिंग. तो ये सेम चीज वो है कि यू कैन गो फॉर डॉकिंग टू यू नो प्रेडिक्ट ऑल दीस. दैट मींस ये सारी चीजें, ये प्रोटीन डॉकिंग का एक ब्रीफ है. ये मैं एप्लीकेशन साथ साथ में बता रही हूँ कि उस टाइम साइंटिस्ट के माइंड में ये आया कि हम ये चीजें कर सकते हैं. ठीक है, तो उस टाइम पे ह्यूमन डीएनए आप आइसोलेट कर लो, ट्रांसलेट कर दो, सिमिलर सीक्वेंस देख लिया आपने, मॉडल कर लो, आप एक ड्रग डिजाइन कर सकते हो. नाउ द पॉइंट इज, अगर आप बिल्कुल डीप डाउन हिस्ट्री पे जाओ, सबसे पहले स्टार्ट ना हो, सबसे पहले आप जेनेटिक्स के कंसेप्ट से स्टार्ट हुआ, जिसमें मेंडल सर ने जो थे अपने रूल्स दिए थे, राइट, लॉज दिए थे, फिनोटाइप जीनोटाइप का कंसेप्ट आया. फिर हमारे जो थे डबल स्टैंडर्ड डीएनए का स्ट्रक्चर आया बाय वॉटसन एंड क्रेक. ये देखो ये वाला 1953 में पेपर आया था जो आई वाज टॉकिंग. देन प्रोटीन के जो मेन सीक्वेंसिंग की बात आई थी, जेनेटिक कोड जब रिपोर्ट हुआ, तो एट दैट टाइम वी गॉट टू नो दैट देयर आर certain mutations that are happening, or you can say there are certain mutations during the evolutionary development due to which kuch na kuch disease ho rahi hai. Jaise ye maine example liye sickle cell anemia ki, aapne padhi hogi, jisme ek single jagah pe aapne dekha hoga kai logo ke jo RBCs hote hain, normally hamare RBC kya hai, they are biconcave, they are circular, oval shape. Yes ma'am, circular hota hai, wo sickle cell hota hai. Right. Some people they have anemia, they have sickle cell anemia. उनके केस में जो RBC होते हैं वो sickle shaped होते हैं, कुछ इस तरह. Yes ma'am. वो चीज क्यों है? सिर्फ इस एक एक nucleotide की वजह से. Only due to this one nucleotide. देखो thymine की जगह पे बस adenine आ जाता है, जिसके कारण यहाँ पे glutamine की जगह valine बन जाता है और आपके RBC की shape ठीक है. Yes, ये सारी ma'am. हाँ. मतलब कि अगर किसी में सिकल सेल एनीमिया ये डिजीज है, तो यानी उसमें हर और अगर मतलब एवरी ऑर्गेनिज्म हैविंग दिस पर्टिकुलर डिजीज, तो उसमें यही जीनोम में एक चेंज हो. हाँ, ये चीज रिपोर्ट हुई थी जब मतलब यू कैन से प्रोटीन सीक्वेंसिंग भी आ गई, जेनेटिक कोड भी आ गया, डीएनए सीक्वेंस डीएनए का स्ट्रक्चर भी एलिसिडेट हो गया, उसके बाद ये चीजें पता चलनी शुरू हुई. देखो हर एक बंदा जिसमें जिसको एनीमिया है डजंट मीन कि वो सिकल सेल एनीमिक है, क्योंकि सिकल सेल एनीमिया जो होती है ये हेरिडिटरी डिजीज है. ये आप अपने पेरेंट्स से लेते हो. तो अगर उनके अगर ड्यूरिंग देयर एवोल्यूशन अगर एक जगह पे म्यूटेशन हुआ है तो ये चीज आती है. ठीक है, ये देखो. तो ये सारी जो डिस्कवरीज हैं, ये सारी नेचर और साइंस में जो हमारे मेन बायोलॉजी के जो टॉप मोस्ट जर्नल्स हैं उनमें पब्लिश हुआ, उसमें दे गॉट टू नो यस कि जो जीनोमिक सीक्वेंसिंग है, प्रोटीन सीक्वेंसिंग है, वी नीड सम सिस्टम सो एज टू हैंडल दिस बिग डेटा. जो ये इतनी कॉम्प्लेक्सिटी का जो प्रॉब्लम आ रहा है, वी नीड टू हैंडल दैट थिंग. सो दिस इज द कंप्लीट टाइमलाइन दैट वी हैव डिस्कस्ड टिल नाउ. बट इससे पहले मैं एक चीज बताना चाहूंगी कि जो मेन बायोइनफॉर्मेटिक्स का डिस्कवरी का क्रेडिट जाता है वो जाता है डेडियो को. दैट वॉज एन अमेरिकन बायोकेमिस्ट जो इस फील्ड में काम कर रहा था. यू कैन से उसको फादर एंड मदर ऑफ बायोइनफॉर्मेटिक्स दोनों ही बोलते हैं. तो सबसे पहले बात करते कैसे चीज डिस्कवर हुई. वॉटसन एंड क्रिक ने डीएनए मॉडल दिया था, सैंगर सीक्वेंसिंग की टेक्निक आई थी, जस्ट अ मोमेंट. देन इन द ईयर पोस्ट 1970 के बाद सैंगर डाइडियोक्सी मेथड आया था, 1985 के पास पीसीआर आया था. ठीक है, बट इसके साथ ही और क्या चीजें आई थी. बायोइनफॉर्मेटिक्स की डिस्कवरी कैसी हुई, सबसे पहले जो इसकी मेन डिस्कवरी का क्रेडिट जाता है वो जाता है डे ऑफ को.
क्योंकि इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक ना प्रोग्राम रिपोर्ट किया था, दैट प्रोग्राम वॉज कॉम प्रोटीन. इट बेसिकली इट इज अ फॉर्टन बेस्ड प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर जिसमें वो प्रोटीन के सीक्वेंस को डालते थे सो दैट दे कैन यूज दिस सॉफ्टवेयर और एल्गोरिदम टू स्टडी द बायोकेमिस्ट्री. तो यू कैन से टू स्टडी द प्रोटीन सीक्वेंस. एज आई टोल्ड यू कि सबसे पहले जो ये मेन बायोइनफॉर्मेटिक्स का वर्क स्टार्ट हुआ था ना, दैट स्टार्टेड विद द यू नो डिस्कवरी ऑफ प्रोटीन. ठीक है, उसके बाद और सॉफ्टवेयर्स और एल्गोरिदम्स आने स्टार्ट हुए. उसके बाद डायनेमिक प्रोग्रामिंग का कंसेप्ट आया, सीक्वेंस अलाइनमेंट का कंसेप्ट आया जिसको आप पढ़ते हो. दो तरह के होते हैं, पेयर वाइज एंड ग्लोबल. दो तरह की सीक्वेंस अलाइनमेंट पढ़ते हो ना आप, पेयर वाइज पढ़ते हो और आप मल्टीपल सीक्वेंस अलाइनमेंट पढ़ते हो. इसके बाद डेटाबेस का कंसेप्ट आया कि हमें कुछ ना कुछ ऐसे डेटाबेस बनाने चाहिए जिसमें डीएनए का अलग हो, प्रोटीन का अलग हो. तो उसके बाद जो था सबसे पहले 1978 के पास जो था जेनबैंक बना था, एनसीबीआई की साइट एस्टेब्लिश हुई थी जिसमें जेनबैंक न्यूक्लियोटाइड डेटाबेस बना, पीडीबी प्रोटीन का सीक्वेंस एंड स्ट्रक्चर डेटाबेस बना. ये जो सारी चीजें थी ये धीरे धीरे डेवलप हुई. फिर उसके बाद ह्यूमन जीनोम भी डेवलप होना स्टार्ट हो गया. जैसे जैसे यूएन से बायोइनफॉर्मेटिक्स की ब्रांच स्टार्ट हुई उस टाइम तक और डिस्कवरीज होनी स्टार्ट हुई इन द फील्ड ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, इन द फील्ड ऑफ प्रोटियोमिक्स. क्योंकि जैसे ही ह्यूमन जीनोम का इनिशिएटिव नियर 1990 स्टार्ट हुआ, उसके बाद 1995 में पहला बैक्टीरिया का जीनोम सीक्वेंस हुआ. फिर ह्यूमन जीनोम का ड्राफ्ट आ गया 2000 के एंड तक, यीस्ट का जीनोम सीक्वेंस हुआ. तो ये सारी चीजों के साथ साथ बायोइनफॉर्मेटिक्स कैसे डेवलप हो रही है, क्योंकि हमारी एनसीबीआई की साइट 1988 में डेवलप हुई, हमारा फास्टा सीक्वेंस का कंसेप्ट आया, फास्ट ए एल्गोरिदम आया, ब्लास्ट का कंसेप्ट आया, वर्ल्ड वाइड वेब आया, डीडीबीजे, स्विफ्ट, सीबीआई, ये सारे डेटाबेसेस धीरे धीरे ड्यूरिंग दीज 10 इयर्स दे गॉट डेवलप. बट एक चीज इसने देखा मैम, ये एनसीबीआई, फास्टा, ब्लास्ट, स्पॉट, ये सारे के सारे डेटाबेस है जिनमें हमें न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस अवेलेबल होते हैं. नो देखो, एनसीबीआई जो है बेसिकली इट इज एन ऑनलाइन फ्रीली अवेलेबल यू कैन से वेबसाइट है जिसमें सब तरह के डेटाबेसेस हैं. एनसीबीआई के अंडर जो है जेनबैंक है. मैं इसका भी डिस्कवरी बताती हूँ. ठीक है, जेनबैंक इसके अंडर है. हालांकि इससे पहले PIR करके, प्रोटीन इंफॉर्मेशन सोर्स करके, सबसे पहले प्रोटीन का डेटाबेस आया था. उसका भी रीजन है क्योंकि सबसे पहले प्रोटीन ही सीक्वेंस हुआ था. सो दैट इज व्हाई फर्स्ट चीज स्टार्ट हुई थी वो प्रोटीन से स्टार्ट हुई थी. उसके बाद ये जो कंसेप्ट था ये इस बेस पे डिपेंड करा गया था. जैसे मैंने बोला कि डुप्लीकेसी बहुत हो रही थी, डेटा एक्सचेंज नहीं हो रहा था, डेटा इतना ज्यादा हो रहा था कि ना साइंटिस्ट उसको रिट्रीव कर पा रहे थे, ना साइंटिस्ट उसको एनालाइज कर पा रहे थे. तो हमें एक ऑल्टरनेटिव मेथड चाहिए था कि जो कि हमें फास्ट और एक्यूरेट रिजल्ट्स दे. दैट इज व्हाई कंप्यूटर को क्लब करा गया. बट ये जो डेटाबेस का कंसेप्ट था प्रोटीन का तो ऑलरेडी डेवलप्ड था. बट ये कंसेप्ट पता कहाँ से आया था? ये कंसेप्ट आया था यूएसए से. बिकॉज व्हाई, देखो यूएसए में ना एक सिस्टम है. सपोज अ किड इज बॉर्न, इन दैट केस क्या होता है उसका ना स्टार्टिंग फ्रॉम द बर्थ जब तक वो जिंदा है तब तक क्या करते हैं उनका ना एक यू कैन से उसके बारे में पूरा जो है वो एक डेटा मेंटेन करते हैं कि ये बच्चा इस दिन को बॉर्न हुआ है. देन इसको जो है हमने ये वाली वैक्सीन लगाई, हमने इसको ये मेडिसिन दी. सपोज वो एक महीने बाद बीमार हुआ तो उसको हमने ये वाली मेडिसिन दी. अब ये चीज कौन रिकॉर्ड रखेगा? तो वहां पे एक सिस्टम चलता है, जो भी किड बॉर्न होता है उसको ना एक नंबर दिया जाता है. उनका जो हेल्थ का पूरा यू कैन से एक हेल्थ डेटाबेस है जिसमें जो है हर एक बच्चे को एक ना नंबर दिया जाता है. यू कैन से आजकल के जमाने में इंडिया में भी ये चीज आ गई है जिसमें आपको एक छोटे से कार्ड मिलते हैं. जब भी कोई कार्ड मिलता है उसपे एक वो QR कोड कुछ बना होता है. हाँ नहीं नहीं, वो वैक्सीनेशन कार्ड, वैक्सीनेशन कार्ड. नो देखो, वैक्सीनेशन कार्ड इज ऑल टुगेदर डिफरेंट क्योंकि वैक्सीनेशन आपको 12 साल की उम्र तक होता है बच्चे को. yes, उसके बाद 12 साल की उम्र में किसी बच्चे को फीवर आया, किसी को मलेरिया हुआ, किसी को टाइफाइड हुआ, तो उसको कब उसकी लाइफ में कौन सी चीज हो रही है वो पूरी चीज मेंटेन होती थी. और वो जो पूरा डेटाबेस था ना वो थ्रू आउट US जो था सारे डॉक्टर्स के पास एक्सेस था. यानी सपोज तुम एक स्टेट में रह रही हो
तुम दूसरी स्टेट में गई, तुम वहां बीमार हो गई, मैं वहां की बात बता रही हूँ, इंडिया की नहीं, तुम वहां बीमार हुई, तुम डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर सबसे पहले आपसे सिर्फ वो नंबर पूछेगा, आपने नंबर बताया, ही विल एंटर, उसको आपकी सारी हिस्ट्री दिखनी शुरू हो जाएगी, जब से आपका बर्थ हुआ है, आपको कब किस साल में कब आप बीमार हुए, कौन सी मेडिकेशन दी गई, यूएसए जो वहां पे इम्प्लीमेंट होता था, तो इस और ये पूरा डेटाबेस वहां पे कौन मेंटेन करता है, दैट इज द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ. That is why तुमने देखा होगा मैंने स्टार्टिंग में एक स्लाइड में जो आपको डेफिनेशन दी थी उसमें लिखा था NIH. Yes, ma'am. That institute of it is present in USA. तो तब वहाँ के डॉक्टर्स जो हैं वो ये चीज मेंटेन करते हैं. They are the main pioneering, you know, वो मेन है इसको, इस चीज को डिस्कवर करने के लिए. तो उस पॉइंट को लेके, यानी कि वो एक नंबर दे रहे हैं, यू कैन से आपको एक टैग दे रहे हैं कि आपका पूरा इंफॉर्मेशन इस चीज पे एक्सेस होगा. तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए मेनी रिसर्च साइंटिस्ट्स हु वर वर्किंग इन द फील्ड ऑफ डीएनए, प्रोटियोमिक्स, जीनोमिक्स, दे बेसिकली प्रपोज कि हमारी जो ये बिग डेटा की प्रॉब्लम आ रही है, इतनी कॉम्प्लेक्स डेटा को हैंडल करने की प्रॉब्लम आ रही है, दैट नीड्स टू बी आंसर्ड, दैट नीड्स टू बी सॉल्व. So they requested those doctors that you also develop some kind of database for carrying out, you can say, for storing all kind of biological data that is being generated all around the world. So ye jo pura kaam tha, ye kaam diya gaya tha National Institute of Health ko. So National Institute of Health mein National Library of Medicine jo hain, they first of all developed this NCBI. That is National Center for Biotechnology Information. अगर आप इसका वेब एड्रेस देखोगे, इसका वेब एड्रेस है www.ncbi.nlm, ऐसा आता है. nlm.nih. This NLM and NIH, it is basically because NLM, National Library of Medicine, that is present inside the National Institute of Health, उन्होंने इसको डिवाइड, ठीक है? Okay, ma'am. चलो इस चीज को मैं थोड़ा और इलैबोरेट करना चाहती हूँ. क्योंकि ये चीज क्यों आई, क्योंकि उसके बाद जो था जेनबैंक डेटाबेस आया, क्योंकि सबसे पहले पीआईआर का डेटाबेस यूरोप साइट पे क्रिएटेड था, बट दिस एनसीबीआई, जेनबैंक, दिस वाज ऑल क्रिएटेड थ्रू यूएसए. तो इन चीजों को बाद में एनसीबीआई ने ये सोचा कि वाई नॉट टू, यू नो, कि इसमें तो सिर्फ यूएसए में जो साइंटिस्ट कर रहे हैं उसका डेटा आ रहा है, जो लोग ऑल अराउंड द वर्ल्ड कर रहे हैं वो डेटा कैसे आएगा. तो उस चीज को करने के लिए व्हाट दे डिड, उन्होंने कोलैबोरेशन किया बिटवीन डीडीबीजे, डीडीबीजे मींस डीएनए डेटा बैंक ऑफ जापान, के आपके आगे वाले नेक्स्ट फेज में आपके सारे डेटाबेस इन डिटेल. तो उन्होंने क्या किया था, इस चीज को कोलैबोरेट किया कि हम कोलैबोरेट करके क्या करेंगे, डेली बेसिस पे डेटा एक्सचेंज करेंगे. करंटली टिल नाउ यही चीज हो रही है, ईबीआई, डीडीबीजे एंड एनसीबीआई सारे जो है डेली बेसिस पर अपना डेटा, इसमें जेन बैंक, पीडीपीजे, ईएमबीएल, ये सारे जनों का अगर सपोज तुमने जेन बैंक में सबमिट किया, वो सेम डेटा ईएमबीएल के डेटाबेस पे फिर क्यों, बिकॉज दे क्लीन द डेटा. ओके, यस मैम. सबसे पहले एनसीबीआई आया, जेन बैंक डेवलप हुआ, इधर साइड प्रोटीन के डेटाबेस पे स्विस प्रॉट डेवलप हुआ. स्विस प्रॉट मींस स्विस Institute of Bioinformatics, जो कि स्विट्जरलैंड में है, उन्होंने डेवलप किया था, दैट इज वाई इसका नाम स्विस प्रॉट. देन कंसेप्ट आया कि अब आपने डेटा तो स्टोर कर लिया सारा, ठीक है, अब मेन बात है इसको एनालाइज कैसे करें. नाउ इफ योर डेटा इज देयर, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज वी नीड टू हैव सम अनदर सिस्टम सो एज टू एनालाइज दिस डेटा. देन दिस ब्लास्ट केम. Then BLAST means basic local alignment search tool. Suppose you want to go for evolutionary study or phylogenetic based studies. In that case, you need to go for, you know, first of all, searching for the similarity sequence in the different database. So that was a concept which was behind, you know, which was these all things were basically developing in this very timeline up to till 2000. But the important point over here that all of these discoveries related to the bioinformatics, they started in the year of 1977. So there was a lag of 25 years because the DNA structure was not there, DNA sequencing was not there, and the you can say the apt information was not there. That is why all of these things, you can say the discovery of this complete bioinformatics, it got delayed for about two decades.
ओके ओके मैम. तो दिस इज द फर्स्ट प्रोटीन डेटाबेस दैट आई टोल्ड यू PIR आफ्टर सीक्वेंसिंग इंसुलिन. दे हॉफ वाज द फर्स्ट पर्सन हु वाज क्रेडिटेड फॉर इट हु डेवलप्ड हु आइसोलेटेड दीस प्रोटीन सीक्वेंसेस हु सीक्वेंस दीस थिंग्स एंड देन आफ्टर दैट द ऑल ऑफ दीस डेटाबेसेस डेवलपमेंट दैट ही केप्ट ऑन हैपनिंग. लोकेश सर हेलो. Yeah, sir, you want to say something? Sorry. Nothing. So you joined in between, na? That is why I asked that you want to contribute something in that what I am thinking. You also shed some light. No, please go ahead. It's just that Shyamali, in case you have any difficulty in pursuing the scenario in a monolingual format. आप इजीली हिंदी में भी हमसे बात कर सकते हैं. द आइडिया इज कि हम आपस में इंटरेक्ट करके कम्प्लीटली समझ लें. सो प्लीज डोंट आई एम गोइंग अहेड विद देयर. मैम के साथ बात कर रही हूं अच्छे से. हां सो प्लीज गो अहेड. ओके सर. सो व्हाट वेयर वाज आई. सो आई वाज टॉकिंग दैट डे हॉफ वाज द साइंटिस्ट हु वाज यू कैन से द फादर एंड मदर ऑफ दिस बायोइनफॉर्मेटिक्स field. So till now that what I told you that these you know data banks these databases were being developed, the databases were being you know integrated in a single fashion onto this NCBI site. Even in the current scenario the NCBI is even having you can say ye jitne gen bank hai ya aapke you can say primate designing softwares, conserved domains, CDD databases, sequence submission, all of these things they work in an integrated fashion. ये सारी चीजें जो हैं आपस में क्रॉस लिंक की तरह भी रहते हैं. जो मैंने अभी आपको बताया कि जो NCBI है, DDBJ है और EMBL है, they exchange their information. Because of that, आपको क्रॉस लिंक्स भी मिलेंगे. Suppose you have submitted a nucleotide sequence, तो अगर वो कोडिंग है तो ऑटोमेटिकली उसका प्रोटीन सीक्वेंस NCBI की तरफ से कोड होके आपको उसका एक क्रॉस लिंक दूसरे डेटाबेस में जो कि प्रोटीन का है वो भी दिखेगा. सो दैट इज आल्सो पॉसिबल. वो जब हम परफॉर्म करेंगे यू विल बी गेटिंग टू अंडरस्टैंड दैट थिंग बेटर. सो दैट द मेन कंसेप्ट इज जो ये जितने डेटाबेसेस हैं, वेदर यू टॉक अबाउट जेन बैंक, स्विसप्रॉट, इन सबकी जो ग्रोथ है थ्रू आउट द ईयर्स वो एक्सपोनेंशियल रेट पे इंक्रीज हो रही है. कंप्लीट जीनोम्स जो थे वो इतने इतने जो है यूकेरियोट्स, प्रोकेरियोट्स और इसके सारे जो है दे आर डेवलप्ड. That means in sare sequences ko, what we can do with these sequences and these molecular informations. Suppose aap inke pure mapping karke aap gene mapping kar sakte ho. Kaun se chromosome ke upar hamari kaun si gene hai. Jaise aap dekho insulin jo recombinant insulin bana tha aapne RDT mein padha hoga. Recombinant insulin padha? Recombinant but jisme koi ek side chain involved kari gayi thi. नहीं, वो अगर उसका डायबिटीज कंट्रोल नहीं होता ना तो डॉक्टर बोलता है आप इंसुलिन के इंजेक्शन लो. तो वो इंसुलिन कहाँ से आ रही है? देखो वैसे तो हमारे जो बीटा सेल्स होते हैं पेंक्रियास के वो प्रोड्यूस करते हैं इंसुलिन. इफ आर द इंसुलिन इज नॉट बीइंग प्रोड्यूस्ड इन आवर बॉडी ओनली देन वी आर टेकिंग you know we are taking the insulin from the external source. Yes, right? Yes ma'am. So agar ye cheez ho rahi hai to ye insulin kahan se aaya? To ye insulin jo hum le rahe hain wo kahan se aaya? Uska main reason ye hai jab genetic engineering ki aur RDT ki techniques develop hui thi na, yani ki jab ye cheeze chal rahi thi, jab ye human genome chal raha tha aur ye sari cheeze chal rahi thi us time pe simultaneously molecular biology, genetic engineering, RDT ye sari techniques bahut develop ho rahi thi. तो उस टाइम पे एडवेंट आया था. उसमें क्या हुआ, जैसे ये ह्यूमन जीनोम का मैप आया, ह्यूमन जीनोम सीक्वेंस हुआ, हमें पता चल गया इंसुलिन जीन कहाँ है. ठीक है, देखो मेन कंसेप्ट क्या है ये चीज बताने का. फ्रॉम दिस मैप ऑफ ह्यूमन जीनोम आपको पता चला आपकी जो इंसुलिन जीन है वो कौन से क्रोमोजोम पे है और उसका साइज कितना है. दैट मींस कहां पे जीन है. तो हमें जैसे ये चीज पता चला हमने क्या करा, हमने डीएनए आइसोलेट किया
हमने उसको रिस्ट्रिक्शन डाइजेशन से कट किया, हमारी इंसुलिन जीन को हमने अलग फ्रेगमेंट में एक्साइज किया, उसको वेक्टर में क्लोन किया, उसको बैक्टीरिया में एक्सप्रेस करा दिया. Yes, ma'am. बैक्टीरिया में एक्सप्रेस करा दिया, बैक्टीरिया इंसुलिन प्रोड्यूस करना शुरू किया, उसने हमने वो इंसुलिन प्योरीफाई करी और हमने उसको कमर्शियल लेवल पे इंजेक्शन बना के लोगों को बेचना शुरू कर दिया. ये सारी चीज आई, ये सारी चीज आई फ्रॉम दिस मैप ऑफ ह्यूमन जीनोम. एंड सिमिलर वे जो एनालिसिस है कि कहाँ पे एक डॉन विजन है, कहाँ पे इनिशिएशन है, कहाँ पे कौन सी चीज है, ये सारी चीज हमें कहाँ से पता चली, उसका ओपन रीडिंग स्क्रीन कौन सा है, उसका फंक्शनल साइट कौन सा है, कौन सी स्ट्रक्चर है, कौन सी फंक्शन है, आप पूरी चीज की इंफॉर्मेशन बायोइनफॉर्मेटिक्स के जितने डेटाबेस है उसमें एंटर करते हो जब आप सीक्वेंस सबमिट करते हो. मैं आपको सिखाऊंगी ये चीज होते हैं वो इंसुलिन प्रोड्यूस करते हैं. पिग की बात कर रही हूँ मैम मैं, पिग. हाँ, पिग का क्या, उसके पैनक्रियास के बीटा सेल से देखो टेक्नोलॉजीज तो है ही है. आप उसके बीटा सेल्स को लेके लैब में कल्चर कर लो, उसको ग्रो कर लो, उसके बाद उसमें थोड़ी सी जेनेटिक इंजीनियरिंग से जीन का ओवर एक्सप्रेशन करा दो या स्ट्रॉन्ग प्रमोटर रख दो, वो जो इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहा है उसका अमाउंट बढ़ जाएगा. आप एनिमल सेल में से प्रोटीन आइसोलेट करके इंसुलिन को प्योरीफाई कर लो, दैट इज ऑल्सो पॉसिबल. अच्छा, ओके मैम. मतलब देखो ये धीरे धीरे जैसे जैसे डिस्कवरी होती है ना, तो उसके बाद आया, क्योंकि एनिमल सेल कल्चर जब डेवलप हुआ उस टाइम ये पिग वाला कंसेप्ट आया था. yes, कि आप सेल्स को आर्टिफिशियली कल्चर करके उसमें से प्रोटीन प्योरीफाई कर लो, तो दैट इज अ डिफरेंट थिंग. बट राइट नाउ मॉलिक्युलर बायोलॉजी और इसकी चीजें, क्योंकि इंसुलिन के ऊपर कौन सा डोमेन लगेगा, उसका कोडिंग साइट कहाँ है, उसका रीडिंग फ्रेम कहाँ है, ये सारी चीजें आप जो है बायोइनफॉर्मेटिक्स से देख सकते हो. हम ये सेम चीज इंसुलिन और डिफरेंट एग्जांपल्स लेके करेंगे. सपोज ये वाला जैसे सीक्वेंस है, फ्रॉम देयर यू कैन इजीली आइडेंटिफाई. जैसे मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया, ये प्रमोटर है, ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की बाइंडिंग साइट है, यहाँ पे जो है ये राइबोसोम की बाइंडिंग साइट है, ये आपका ओपन रीडिंग फ्रेम है, और जो ये ब्लू कलर का रीजन आ रहा है ये कोडिंग सीक्वेंस है, ये देखो ये इनिशिएशन कोडोन है. ये सारी चीजें कैसे पता चली. अब ये सेम सीक्वेंस आपके पास डेटाबेस में होगा ना, तो आप ये सीक्वेंस को उठाओ, जो ORF फाइंडर या CDD वाला डेटाबेस है NCBI में, आप उसमें सर्च करोगे आपको ये पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी जो यहाँ पे मार्क्ड है. मतलब जैसे मैम ये पूरा का पूरा एक सीक्वेंस है, अगर मुझे अभी तो आपने मार्क कर दिया प्रमोटर साइट बाइंडिंग साइट, मुझे नहीं पता, तो मैं इन ये सारे के सारे स्पेसिफिक साइट्स NCBI में अगर सर्च करना चाहूँ तो मुझे पता चल जाएंगे. यस. और कैसे, सिंपल कॉपी करके और वहाँ पेस्ट कर दो. हाँ, सिंपल सीक्वेंस को कॉपी करना है और पेस्ट करना है. हालांकि ये सारी चीजें हम आपको प्रैक्टिकली सिखाएंगे, आज सिर्फ आपका बेस बन रहा है कि आपको पता हो आप क्या क्या चीजें कर सकते हो. ठीक है, कंपैरेटिव जीनोमिक्स में आप कर सकते हो. आप पहले ORF लेके कंपेयर कर लो, ऑर्थोलॉग पैरालॉग सीक्वेंस ले लो, फंक्शनल साइट्स बता दो, रेगुलेटरी नेटवर्क बता दो. आप ये बता दो कि ये वाला एंजाइम किस पाथवे में इन्वॉल्व है. अगर ये इस पाथवे में इन्वॉल्व है, अगर इसकी डेफिशिएंसी हुई तो क्या ये किसी डिजीज में इन्वॉल्व है. आप वो सारी चीजें भी साथ में NCBI की साइट पे देखोगे. Everything is mentioned. Right now तो इतना development हो चुका है. आप ऐसे similarity profile बना सकते हो human genes का, model organism के साथ उसको compare कर सकते हो कि human gene में, अगर suppose human में amylase enzyme, ये can say amylase की example नहीं लेते, हाँ amylase की ले लेते, चलो amylase enzyme है, उसमें जो है exon का length इतना है. अगर मैं वो same enzyme mice से देखूं तो उसमें exon और intron की length vary कर रही है. You can say, आप comparative genomics पे जाके कर सकते हो. आप ऐसे alignment कर सकते हो, जैसे insulin जो है, insulin आपने different organism से लिया, तो क्या उनके sequence में कुछ similarity है, कोई फर्क तो नहीं है, क्योंकि depending upon that ही आप वो चीजें जो है human use के लिए use करते हो. yes. तो ये जो star है ना, ये देखो यहाँ पे, ये जो ये sequence जो है जहां जहां star लगा है, that means ये जो site है ये दोनों organisms में same है. कुछ जगह पे डॉट लगा है, ये देखो. yes, दो डॉट है ना, ये दो डॉट क्यों लगे,
क्योंकि देखो यहाँ पे एम है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे आर है, ये सीक्वेंस अलाइनमेंट का पार्ट है। हम ये सीक्वेंस अलाइनमेंट रीड करते हैं, फिर हम ये वाला जो सीक्वेंस आ रहा है ना, जो स्टार डॉट वाला है, ये कंसेंसस सीक्वेंस होता है। हम ये कंसेंसस सीक्वेंस बनाते हैं, ये आप बना के देखोगे जब आप सीक्वेंस अलाइनमेंट करोगे। सो दैट इज द मेन पॉइंट, ठीक है? यस मैम। ये प्री प्रो इंसुलिन है, आप कैसे जो है इंसुलिन का डिटेक्शन करते हो, जो मैंने बताया अभी कि ये प्रो इंसुलिन है, जब ये है सबसे पहले जब इनएक्टिव है, फिर प्रो इंसुलिन बनी, इसमें जो जितनी पेप्टाइड्स हैं ए बी सी जो है, इसमें से सिग्नल सीक्वेंस कट जाता है। मेन जो है हमारा ये बी चेन जो होता है, बी एंड ए चेन जो आपस में बाउंड है, इसमें से सी पेप्टाइड एक्साइज हो जाता है, यानी ये इंट्रॉनिक पार्ट निकल जाता है, और ये आपकी फंक्शनल इंसुलिन बनती है जिसमें अल्फा एंड बीटा टूटिंग चेंज हो। सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर क्वाइट यू नो अट्रैक्टिव इन केस ऑफ ह्यूमन जीनोम व्हेन यू रीड इट, बिकॉज देयर आर हमारी हेलो यस मैम ओके सो बिकॉज हमारा जो डीएनए है, जो हमारा ह्यूमन जीनोम है, इसमें मैक्सिमम ऑफ द वर्क, मैक्सिमम ऑफ द डीएनए दैट इज जंक डीएनए। तो वो जो जंक डीएनए है, उन सारी चीजों की हमें इंफॉर्मेशन कहाँ से मिली, वो डिलीशन कैसे हो रही है, वो सारी चीजें जो है हमें इन चीजों से पता चलती है जब आप कंपैरेटिव जीनोमिक्स में जाते हो बाय यूजिंग बायोइनफॉर्मेटिक्स। सिमिलर वे से आप फंक्शनल जीनोमिक्स में जा सकते हो कि आप उसकी प्रोफाइलिंग कर लो कि ये न्यूक्लियोटाइड है, ये जीन सीक्वेंस है, उसका मैसेंजर आरएनए क्या बनेगा, प्रोटीन क्या बनेगा, क्या दोनों चीजें इकट्ठी मूव करेंगी, क्या दो प्रोटीन इकट्ठी इंटरैक्ट करके कोई सिग्नलिंग पाथवे एक्टिवेट कर रही है, ये सारी चीजें आप बता सकते हो। आप सिमिलर वे से ये डिफरेंट डिफरेंट, उसके बाद माइक्रो एरे की टेक्नोलॉजी, आप उसके थ्रू जो है फंक्शन ऑफ जीन्स एंड अदर पार्ट ऑफ जीनोम को कोरिलेट कर सकते हो आरएनए यूज करके। आप स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स में जा सकते हो, यू कैन से आप स्ट्रक्चर असाइन कर सकते हो प्रोटीन की। जैसे सपोज तुमने प्रोटीन आइसोलेट किया से कैरेटिन, सपोज तुमने कैरेटिन ले लिया, तुमने आइसोलेट कर लिया, तुम्हें स्ट्रक्चर देखनी है, तुमने सीक्वेंस करा लिया, तुम क्या करो, इसके स्ट्रक्चरल डेटाबेस आते हैं प्रोटीन के, आप उसमें स्ट्रक्चर डालो, वो ऑटोमेटिकली बता देगा आपकी इसकी स्ट्रक्चर क्या है, कहाँ पे अल्फा प्लीट अल्फा शीट है, कहाँ पे अल्फा हेलिक्स है, कहाँ पे बीटा प्लीटेड शीट है। आपने पढ़े होंगे सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स प्रोटीन के, है ना, वो सारी स्ट्रक्चर्स को आप असाइन कर सकते हो। बट ये सारी चीजें जो आई, दैट इज बेसिकली डिपेंडेंट अपॉन द डेटाबेसिस, बिकॉज अगर आप क्विकली ये सारी चीजें जो मैंने बताई एनोटेशन एंड ऑल, अगर ये सारी चीजें आप ट्रेन करते हो, ओनली देन यू कैन बी एबल टू, यू कैन से कैरी आउट ऑल ऑफ दीज एनालिसिस। ये देखो ये जो मैंने चीजें बताई आपको, डेटाबेस डेटा बैंक के वही है। इनिशियली डेटा बैंक जो था वो यूके में था, जो मैंने बोला हेल्थ वाला, yes, ma'am. जो मैं बता रही थी ना, दैट इज, तो डेटाबेस डेवलप करा गया यूएसए में, दैट इज वाई इसको एब्रीविएशन दिया गया डीबी। हम इसको डेटाबेस, फिर इसके बाद डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम डेवलप करा गया, एक पूरा सिस्टम डेवलप करा गया कि आप कैसे इतनी लार्ज कलेक्शन को हैंडल कर पाओ। दैट मीन्स डेटाबेस क्या है, कलेक्शन ऑफ डेटा जिसमें स्ट्रक्चरल डेटा, सर्चेबल डेटा होगा, वो अपडेट पीरियोडिकली होना चाहिए और वो क्रॉस रेफरेंस होना चाहिए। इसमें सारे टूल्स सॉफ्टवेयर जितनी इंफॉर्मेशन उस चीज के बारे में है वो सारी चीजें। दिस इज अ फ्लैट फाइल फॉर्मेट, हालांकि ये चीज हम करेंगे जब हम जेन बैंक में पढ़ेंगे, क्योंकि जो जेन बैंक में हमारा डेटा होता है दैट इज अ फ्लैट फाइल फॉर्मेट। जेन बैंक सबसे क्लासिकल एग्जाम्पल है फ्लैट फाइल डेटाबेस का, फ्लैट फाइल फ्लैट फाइल फॉर्मेट इस तरह का। देखो एक्सेशन नंबर, देन नेम दे दिया, सपोज ये एक नॉर्मल एग्जाम्पल दिया है। जेन बैंक में जब आप करते हो ना, आप देखना यहाँ पे एक सेशन नंबर आएगा। आपने अपनी स्लाइड मूव करी क्या? नहीं, मैंने स्टॉप कर दी, मैं तो लिख रही हूँ। नहीं मैम, कुछ हाईलाइट नहीं आ रहा। मैंने मूव कर दी, ये नहीं होती मूव। हाँ अभी अब हुई मैम। हाँ अब चल रही है। उस समय आपने जो बात किया मुझे वो कुछ दिखाई नहीं दिया जो आप बता रहे थे। वो मे भी ये हो सकता है नेटवर्क एरर होगा। सो फ्लैट फाइल डेटाबेस ये होता है, ये देखो। अच्छा मेरे को लगा तुम्हें दिख रही है। नहीं, नहीं, ये होती है फ्लैट फाइल। फ्लैट फाइल जो सबसे पहले डेवलप हुई थी ना, वो ये चीज डेवलप हुई थी। जेन बैंक में तो बाद में आई थी। उसमें क्या था, एक सेशन नंबर दे देते थे। जैसे जो डेटा बैंक की बात कर रही हूँ मैं, जो मैं बच्चे को बोल रहे हैं कि किड को एक नंबर देते हैं, तो उसमें क्या करते थे, ऐसे ही देते थे, एक नंबर दे दिया, फर्स्ट नेम लास्ट नेम कोर्स और जो भी है। सिमिलर वे से जैसे सपोज बच्चे का नाम है
स्कूल में जैसे एंट्रीज नहीं होती, हम एक लिस्ट नहीं क्रिएट करते, सेम yes, तरह से यू कैन से इट इज अ डेटा बैंक, बट जिसमें आप एक यू नो सिक्वेंशियल मैनर में हर एक चीज उस पर्टिकुलर फाइल की उस पर्टिकुलर चीज के रिलेटेड ऐड करते हो, उसको बोलते हैं फ्लैट फाइल फॉर्मेट। इसमें एनोटेशन नहीं होता है। एनोटेशन मीन्स मैंने न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस एंटर करा, अब उसका मैसेंजर आरएनए भी बन जाए, उसका कंजर्व डोमेन भी पता चल जाए, वो सारी चीजें आती हैं एनोटेशन में, दैट इज सेपरेट। ठीक है, यानी ये बायोलॉजिकल डेटाबेस है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो रही है, सबसे ज्यादा इसेंशियल टूल है फॉर बायोलॉजिकल रिसर्च, ताकि आप लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा ऑल अराउंड द वर्ल्ड एवरीबडी कैन सर्च फॉर इट एंड वर्क फॉर इट विदाउट वेस्टिंग पेपर। So that is the main concept of it. मैम आपने क्या बोला, flat file कौन से form, flat file format किसमें मिलता है हमें? Genbank में। और ये annotation वाला जो है ये आपका PDB में मिलेगा, वो आपको धीरे धीरे कराऊंगी मैं, जैसे जैसे आपको databases कराएंगे ना, आपको सिंगल सिंगल डेटाबेस सेपरेट सेपरेट पढ़ाएंगे हम। ठीक है, उसमें विद एग्जाम्पल आप Genbank खोल के देखोगे कैसे होता है, इवन यू विल बी परफॉर्मिंग इट। अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन चल रहा है, आपका सिर्फ बेस बना रहे हैं कि आपको पता हो जब मैं वो डेटाबेस पढ़ाऊं तब आपको याद आए कि हाँ मैम ने ये चीज बताई थी। ठीक है, सो ये है डिस्ट्रीब्यूशन। आपको जब मिलेगा एनसीबीआई की साइट पे, आपको बुक्स, नॉर्मली पहले क्या होता था, आप क्या करते थे, बुक्स आर्टिकल्स में इतने सीक्वेंस मिल गए, कंप्यूटर टेप में, पुराने जमाने में क्या चलता था, आप फ्लॉपी डिस्क यूज कर रहे हो, सीडीज यूज कर रहे हो, डीवीडीज यूज कर रहे हो, बट राइट नाउ अगर वो खराब हो गई तो आपका वो डेटा गया। But right now, all of these things you can store. Basically, concept क्या है इन सारे database में, ये सारी information हमेशा के लिए store होगी। जब भी जिसको access करनी है, वो आराम से इसको जो है access कर सकता है। Around 1,000, more than 1,000 different biological databases develop हो चुके हैं, depending upon कि वो sequence database है या structure database है। Daily basis पे information update होती है, daily basis पे annotation होती है, और आप उसको थ्रू आउट द वेब जब मर्जी एक्सेस कर सकते हो। ये एक छोटे से थोड़े से डेटाबेस जो है मैंने लिखे हैं, एज यू कैन सी हियर। अब मेरे को इसमें Genbank ढूंढना पड़ रहा है, ये रहा यस Genbank, क्योंकि इतना कुछ लिख दिया। ये देखो फ्लाई बेस, ये माइट उसका ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर का स्पेसिफिक डेटाबेस है। ठीक है, ऐसी अलग अलग भी है, क्योंकि मैंने आपको अभी सिर्फ न्यूक्लियोटाइड प्रोटीन की बात करी, आपके पास स्पेसिफिक डेटाबेसेस भी होती हैं, वो हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। कि देखो ये नीचे में कुछ स्विस प्रॉट दिख रहा है, मैं इसको माफ करने की कोशिश कर रही हूँ, स्विस प्रॉट हम दिख गया। आप ऐसे ही यानी कि डिफरेंट तरह के डेटाबेसेस हैं, वैसे टॉप 10-12 डेटाबेसेस हैं जो हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं। एनसीबीआई हो गया, पीडीबी हो गया, आपका स्विस प्रॉट हो गया, एनसीबीआई में क्योंकि Genbank, EMBL, DDBJ दोनों का डेटा, तीनों का डेटा रहता है, तो इसके हम सीधा एनसीबीआई देखें। आप इससे सीक्वेंस एनालाइज कर सकते हो, जीनोमिक्स, म्यूटेशनल स्टडी, प्रोटीन की स्टडी, 3D स्ट्रक्चर, मेटाबॉलिक नेटवर्क, रेगुलेटरी नेटवर्क, आप किस साइंटिस्ट ने उस पर वर्क किया आप उसके ऊपर भी पूरी स्टडी कर सकते हो, बिब्लियोग्राफी। ये तीनों जो वेबसाइट्स है ना, yes, ये तीनों जो है एक्चुअली इन तीनों की कोलैबोरेशन जो है उसकी वजह से ही हम जो डेटाबेस देखते हैं वो सबसे ज्यादा जो है इस टाइम कॉम्प्रिहेंसिव है। एनसीबीआई का Genbank है, मैं सिर्फ फर्स्ट लेटर लिख रही हूँ। ईबीआई का ईएमबीएल है, दैट इज यूरोपियन मॉलिक्यूलर बायोलॉजी लेबोरेटरी, उसका फुल फॉर्म है। डीडीबीजे ये जापान का डीएनए डेटा बैंक। तो इन तीनों के कंपेरिजन से जो है ये एक चीज बनी है। ये कुछ एक लिटरेचर के डेटाबेसिस है, लिटरेचर मीन्स जिन लोगों ने डिस्कवर करा उन लोगों के पेपर्स, रिसर्च पेपर्स आपको इनमें मिलते हैं। ये चीज भी एनसीबीआई से एक्सेसिबल है। हाँ यस मैम, ये पबमेड तो करा, पबमेड, पबमेड सेंट्रल, ओएमआईएम, ये ऑनलाइन मेंडेलियन इनहेरिटेंस एंड मैनुअल ह्यूमंस का डेटाबेस है, ये एनसीबीआई की साइट है, ये आपने देखी हुई होगी, हम करेंगे। पबमेड है अगर आपको पबमेड में सर्च करना है। थैंक यू सो मच फॉर टुडे, मतलब ये चीजें बहुत इमेंस हैं, बहुत अच्छी हैं इसकी बायोइनफॉर्मेटिक्स जब आप स्टडी करते हो, बट द पॉइंट इज मेन थिंग इज हम इसको कैसे जो है आगे इम्प्लीमेंट करें, किस चीज में हम इसको यूज करें, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और कैसे करें, कौन सा टूल यूज करें, वो सारी चीजें आप इससे कर सकते हो। ठीक है, आई होप इंट्रोडक्शन जो है वो आपको अच्छे से समझ आया कि बेसिकली बायोइनफॉर्मेटिक्स है क्या, कैसे आई, मेन जो है इसका यूज कहाँ है, एप्लीकेशन क्या है। यू कैन से आजकल हर एक चीज में यू कैन अप्लाई द बायोइनफॉर्मेटिक्स। यस मैम,
even if somebody was talking about artificial intelligence and machine learning for the COVID management, that thing is also dependent upon bioinformatics. Na? Again, it is the merger of you can say biology and information technology, right? Yes, ma'am. I hope, Shyamali, you have benefited a lot. In the coming days also, we'll be discussing each of these things in a detail. Just a moment, give me a minute. So, I hope आपको अच्छे से इस चीज का clarity हो गया है. आगे हम आपको हर दिन कुछ ना कुछ जो है असाइनमेंट देंगे. आज सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट था. तो लेट मी आस्क लोकेश सर दैट व्हाट ही सेज. आज वैसे आई डोंट थिंक सो कोई असाइनमेंट दूं मैं आपको. असाइनमेंट मैं आपको कल से देना स्टार्ट करेंगे. okay. आपको कुछ एक चीजें जो है लोकेश सर कराएंगे या अदर फैकल्टीज कराएंगे. आई विल बी ऑल्सो डिस्कसिंग फ्यू इम्पोर्टेंट टॉपिक्स. आई विल बी कवरिंग इट. यू विल बी परफॉर्मिंग इट एंड वी विल बी गिविंग यू सम असाइनमेंट्स एंड प्रोजेक्ट्स ऑल्सो सो दैट यू कैन बी यू नो आप यूज टू हो जाओ. Yes, right. Okay. Just a moment. I think. आपको कोई queries हैं? No, ma'am. अभी तो नहीं है. जितनी थी मैं बीच-बीच में पूछ रही थी आपसे. चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है. कोई issue नहीं है. So, I think Lokesh sir is joining in a while. Let's wait. Okay. And after that, we can wrap this session. Lokesh sir? So, here I mean it's done? The first session, yes. Introduction? Yes, sir. Yes, sir. The introduction is done from my side. Yeah. Shyamali? Yes, sir. बेटा आज आपका स्टार्ट है तो अगर आपने मॉड्यूल देखा होगा जो आपके साथ शेयर किया गया है. Yes, sir. Let me just share the screen. Give me a sec. देखो आज का तो आपका वेरी बेसिक इंट्रोडक्शन वॉज स्केड्यूल ताकि आपको इनफ टाइम मिले टू रिकैपिटुलेट कि आपने पहले क्या क्या चीजें पढ़ रखी हैं और जो चीज नई है उनको किस तरीके से हम ओरिएंट कर रहे हैं. अब डेट्स की तरफ मैं ध्यान देना चाहूंगा. कल आपका लेक्चर है एट द सेम टाइम एट 11. लेक्चर नहीं, एक्चुअली कंप्लीट वर्कशॉप बेस्ड सिनेरियो रहेगा. पहले थोड़ा सा ब्रीफ बताया जाएगा एंड देन यू विल बी यूजिंग द प्लेटफॉर्म. ओके सर. उसके बाद इन आवर इंक्यूबेटर इट्स अ रूल दैट थर्ड सैटरडे एंड संडेज आर ऑलवेज ऑफ एंड सिंस वी आर हैविंग ईद ऑल्सो सो नेक्स्ट थर्ड लेक्चर इज शेड्यूल्ड ऑन 22nd. ओके ओके. हर एक सेशन के लिए लिंक सेम रहेगा. सो यू नीड टू वरी अबाउट द लिंक. एट शार्प 11 यू कैन रोप इन द सेशन एंड वी विल स्टार्ट विद इट. ओके सर. जब भी जो भी फैकल्टीज एक्सपर्ट्स आपको ले रहे हैं और मीनवाइल एक एक्सपर्ट लेक्चर इज आल्सो देयर. नाउ दिस गेस्ट लेक्चर विल बी स्पेसिफिकली फॉर दिस सेशन. इट विल नॉट बी एन ओपन सेशन. वी विल ट्राई टू लिमिट इट बिटवीन यू एंड द पर्सन हु विल बी कमिंग so that आप easily interact कर सको और सीख सको. okay sir. ठीक है. yes sir. so I hope that's it. I hope Neha ma'am the session is concluded. so yes sir the session is concluded and I think so आज के लिए कोई assignment नहीं होना चाहिए क्योंकि आज तो सिर्फ introduction था. because इसको assignment तो next वाले में देंगे. तो आज के लिए तो I think so we can conclude it and in case अगर उसको कोई queries हैं तो she can Yeah, you can go ahead and ask the queries and you can track. Meanwhile, you can take her attendance also. Or yes, as yes, per yes, assignment, yes. We can start assignment from tomorrow. Yes, we can start the assignment. But yeah, Shyamali, one more thing. Every day, jo assignments diye jayenge, aap wo puri tarike se complete kijiyega. Kis tarike se complete karne hai, aap session mein hi faculty se pooch sakte hain ki isme andar mujhe kya kya cheeze dalni hai. Jaise agar hum koi exercise aapko karwa rahe hain, तो उसी से मिलती जुलती एक्सरसाइज आपको घर पे करने के लिए दी जाएगी. सो दैट इन योर फ्री टाइम यू कैन यूज द सॉफ्टवेयर्स और द ओपन प्लेटफॉर्म्स दैट आर बीइंग यूज्ड. एंड सेकेंडली ऑन 5th of August जब आपका कंक्लूड होगा yes, तो उसमें एक काइंड ऑफ एन एग्जिट एग्जाम भी है. मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन
that has nothing to do with your availability of certificate or anything. It's just to recapitulate कि हमने क्या-क्या किया. ठीक है? Yes sir. Okay. So Neha ma'am, you can take the session ahead and we can close the session. Okay. Okay sir. Okay, Shamli, so that is all for today. In the next session, we'll be meeting again. And in case you find, if you have any queries regarding that, regarding this lecture or regarding, you can say, basic mein agar koi bhi doubt hai, toh aap log, aap jo hai, aap mere ko bhi contact kar sakte hain, aap Lokesh sir ko bhi contact kar sakte hain. I think you have the numbers also. तो आप उसके थ्रू कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो. और जब भी हम अपना नेक्स्ट सेशन लेंगे, हम सबसे पहले वही चीज डिस्कस करेंगे जिसमें आपको क्वेरीज है. एंड मेक श्योर श्यामली, जब आप नेक्स्ट टाइम ज्वाइन करें तो आप अपने लैपटॉप और उससे करवाएं करें, क्योंकि आप जो है खुद परफॉर्म करके देखोगे एंड यू विल बी शेयरिंग योर स्क्रीन ऑल्सो. फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको करके बताएंगे, उसके बाद आप हमें करके दिखाएंगे कि आपको कितना समझ आया. ओके ओके मैम. Okay, Shamli, so that is all for today. It was nice talking to you. Thank and you. And I shall close the session for today. Thank you, ma'am. Welcome.